अगर आप अभी तक साथ हैं तो आपको थोड़ी सी मंजरकशी कर दूं कि ये सामने जो बिल्डिंग है ना, ये थी जहाँ टी फैक्ट्री, जहाँ हमने विज़िट किया था, पिछली वीडियो आपने देखी थी। तो वो मैंने कहा था ड्रोन के ज़रिए भी बहुत सारी लेवल्स पे टी फैक्ट्री है, काफ़ी बड़े मतलब फ्लोर्स के ऊपर। उनका दूर से आपको ज़रा मैं वो भी दिखा दूँ। और उसके साथ साथ जहाँ से मैं ड्रोन लेके उड़ा हूँ, वहाँ पे जो हमारा गाइड है, टूर गाइड, वो बहुत एक्साइटेड था ड्रोन को देखते हुए। वो मुझसे काफ़ी सवाल कर रहा था, तो मैंने कहा चलो अभी उसको भी थोड़ी सी उसके मज़े के लिए ड्रोन को करीब ले आऊँ उसके, ताकि वो भी ज़रा खुश हो जाए। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, बेसिकली ड्रोन को उड़ाने में और ड्रोन के ज़रिए देखने में, मैं बताऊँ आपको कि मज़ा ही कुछ और है। जो लोग भी वीडियो बनाते हैं, कोशिश करें किसी तरह से ड्रोन का हासिल करने की कोशिश करें, उसके ज़रिए ऐसे जगहों को फिल्माएं। मैं इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं अपने तौर पे बहुत इंजॉय करता हूँ इन सारी एक्टिविटीज़ को, क्योंकि ड्रोन के ज़रिए जो मंज़र में देखने को मुझे मिल जाता है वो वैसे नहीं मिलता। चलिए जी, अगली वीडियो में फिर आपसे श्रीलंका के ट्रिप के ऊपर बात होती है। जब तक इजाज़त दीजिए, फिर मुलाकात करते हैं। मेरे साथ जो है मेरा ये गाइड खड़ा हुआ है, और उसको बहुत सवाल मुझसे कर रहा था, कैसे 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 कैसे। एनीवे, चलिए जी, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात करते हैं श्रीलंका के अगले मनाज़िर दिखाने के लिए। जब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।